ये देखो इसको करंट लगा है, ये बेचारा परेशान है। सोने दे सोने दे सोने दे उसको आराम से। हमने सोचा कि ये संदूक पे चढ़ नहीं पाएगा, तो हम इसके लिए थोड़ा नीचे बना देंगे सामान वामान सा, उसका कपड़ा वपड़ा जो होता है। अब कपड़ा बिछाया भी है, ये देखो। इस मैडम को इतना पता है, इस कंबल को जानती है ये, शुरू से इन्हीं का ही है ये कंबल। तो ये फ्रिज की टोकरी हमने लगाई हुई है। हमने सोचा, अनन्या ने सोचा कि चलो इस पे आके ब्राउनी लेट जाएगा, कि उसको दिक्कत नहीं होगी संदूक पे चढ़ने से। और ये मैडम सही है ये, और ये देखो आराम से लेटी इस पर, इसको कोई परेशानी नहीं है कि मेरा भाई किस हालत से गुजर रहा है। ये इसको ये अपना सुख है इसका। ये देखो, देख रहे हो इसका एटीट्यूड, तो देखो आराम से आके लेट गई इसमें मैडम। लाइट हाय बोलो, हाय। देखो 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 देखो, तेरी बात चल रही है। ये देखो आराम से लेटी है मैडम।